ये कैसे बच गया? खुला कैसे बच गया? हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज के दिन से शादी के कंटिन्यू 3 दिन के कार्यक्रम शुरू होने वाले हैं। मतलब खंड मिट्टी इससे पहले हो चुकी है, जो कि मैंने आप लोगों को दिखाया है। मॉर्निंग में सुबह होनी है हमारी गणेश पूजा और मंडप, और फिर इवनिंग में होनी है माता पूजा। मैंने पहनी है सुबह सुबह ये ऑरेंज साड़ी। पहले लग रहा था सूट पहनूं, सारे गेस्ट भी रहते हैं तो साड़ी वगैरह पहने तो ज्यादा अच्छा लगता है। फिर शाम को पहनूंगी मैं रेड साड़ी, क्योंकि माता पूजन में सभी रेड पहनेंगे। तो ये सारी चीजें देखने के लिए मेरे ब्लॉग में बनी रहिए, और चैनल को लाइक करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए, आज की पूजा वगैरह कैसे शुरू होती है वो सब चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले शुरुआत होगी सुबह की चाय के साथ। चाय पीएंगे, और मेरा तो गला बैठ गया है इतना चिल्ला चोट करके, क्योंकि इस समय कंटिन्यू डांस की प्रैक्टिस भी चल रही थी। तो इतने थक गए हम लोग, मार्केट जाना, ये सब चीजें करना, बहुत ज्यादा ही थक गए। लेकिन फाइनली जिस चीज के लिए सब हो रहा था अभी तक, वो दिन आ गया है। तो बस चलिए, ज्यादा देर नहीं करते हैं, और मैं आप लोगों को फटाफट बता दूं, पंडित जी आने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं आ गई हूँ चाय बनाने के लिए। फटाफट चाय चाय चाय। शादी ऐसे घर के माहौल में तो ना सबको सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ लगती है चाय, और ऊपर से जब हल्का फुल्का ठंड का मौसम हो। तो यहाँ पर चाय बन के रेडी हो गई है, और डिस्पोजल में लगा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं तो कांच के कप में लगाना नहीं है। और अब जब तक पंडित जी आ गए, पंडित जी को भी चाय वगैरह दी। उसके बाद उन्होंने मुझे बताया कहाँ चौक पूरना है, और पूजा की क्या क्या चीज़ों की तैयारी करनी है, कहाँ पर क्या क्या चीज़ें रखनी है सारी। तो मैं अभी घर से आ गई हूँ नहा धोकर। बच्चे नहीं आए हैं, ये भी घर पर हैं, क्योंकि ये बच्चों को रेडी कर कर लेके आएंगे। और ये डेकोरेशन है पूरे घर का, अंदर से लेकर बाहर तक। अभी बाहर का भी दिखाऊंगी मैं आपको, लेकिन पहले तो अंदर का दिखा देती हूँ। और यहाँ पर पंडित जी ने चौक पूरते पूरते मुझसे पूछा कि अगर हम वो कवर लगाएंगे तो किस तरफ लगाएंगे। तो मैं उनको यही बता रही हूँ, क्योंकि वो कुछ मुझे बता रहे थे कि शुभ तारा भी इस समय पूरब की तरफ है, और जब बहू आएगी और जब वो उसकी पूजा करेगी तो उसकी पीठ उसकी तरफ होना चाहिए, तो हमें उसको पश्चिम की दिशा में लगाना होगा। और ये देखिए, दोनों बच्चे भी आ गए हैं। आयु को तो छींक भी आ रही है। मतलब मेरा काम अभी ये भी बचा है कि इन लोगों को जाकर रेडी करना है। बुआ मेरे बाजू में बैठी हैं, क्योंकि पंडित जी बुआ से कुछ कलश का काम करवाएंगे, और रूपा दीदी और भाई साहब का जो गठजोड़ होगा वो भी करवाएंगे, इसीलिए वो छोटी दे दे या फिर हाँ अभी तो मिट्टी बच्चों दीदी साड़ी का पल्ला चुनरी छोड़ दीजिए, पल्ला हाँ रुकिए गाड़ी खड़ी है नहीं। पहले तेल फिर हल्दी। इन लोगों का मैं भी आना था यार। चाची जी कहाँ गई हैं? रिवर्स होएगा तो नाम आ जाएगा। और ठीक है ना, तो ये इस पे भी फ्लो होगा ना। सोम को खिलाओ, सोम को खिलाओ।
तुमला दे हाँ अब उनके जगह तुमको दो खा लो त्रिशिका खिला रही है नम नम हाँ नम नम खा लो तुमको दो आ करो हाँ अभी समझ नहीं पाते। सुबह सुबह की गणेश पूजा तो हो चुकी है और उसके बाद फिर से चाय का कार्यक्रम चालू हो गया है। और ये कार्ड्स हैं मोनिका और बॉबी के, जिनके फ़ोटोग्राफ्स हो रहे हैं, फ़ोटोशूट हो रहे हैं। और उसके बाद मैं दिखाती हूँ आप लोगों को अंदर से लेके बाहर तक की सजावट कितनी सुंदर और कितनी ब्यूटीफुल हुई है। बॉबी कैसे बच गया? दूल्हा कैसे बच गया? दीदी अभी हमें नहीं दी। भाभी चाची लगाओ देखो तुम्हारी साड़ी भी गिरा दिया। ये तो खैर वैसे मौसी बची है लक्ष्मी मौसी बची है नहीं लग गई लप्पू आ गई सो दिन की पूजा होने के बाद अब उसके बाद हो रही है शाम को वो माता पूजन की तैयारी। तो हमने 2 दिन मेहंदी के डिसाइड कर लिए थे। कुछ लोगों को आज मेहंदी लगेगी और कुछ लोगों को कल संगीत के दिन लगेगी। तो यहाँ पर बुआ को मेहंदी लग रही है और मैंने सूट चेंज कर लिया है क्योंकि उसके बाद फिर मैं पहनूंगी साड़ी। तो टाइम कब चला जाता है पता नहीं चलता। यहाँ पर आयु को रेडी कर दिया है और मैं रेडी हो गई हूँ, सोम को रेडी कर रही हूँ क्योंकि माता पूजन के लिए सभी तैयार हो गए। नीचे बॉबी का फ़ोटोशूट चल रहा है क्योंकि वो ज़रूरी है भाई, वो तो दूल्हा है। तो बस आज का वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं हो पाए। तो माता पूजन में हम लोगों ने कैसे मस्ती करी, कैसे डांस करा, वो सारी चीज़ें आप लोगों को मेरे नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेंगी। तो आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, टेक केयर।